أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والجنة للمطيعين والنار للمعاصين والكافرين والمنافقين والملحدين ورحمة الله على محمد وآل محمد اللهم عجل فرجهم وسهل مخرجهم وصلى على جميع الانبياء والمرسلين والشهداء والصديقين وعباد الله الصالحين لا سيما على وصيه ولي امرنا وامام زماننا حجت ابن الحسن العسكري روحي وارواح العالمين له الفداء اما بعد فقد قال سبحانه وتعالى في كتابه المجيد وخطابه الحميد وهو اصدق القائلين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد اللہ دی ذات بابا مہر حسین کو مغفرت کر رہے انہوں نے بھائی اقبال حسین کو جنہیں جامعہ مصباح العلوم واسطے اپنا مکان قربانی دیتے اور اپنے جیندے اللہ ایندا ثواب انہیں کو عطا کرے اور جڑا صبح و شام محمد والے محمد دے علوم پڑھیں دے پین علماء متعلمین دین دی رغبت دے وچن خدا دی ذات او ثواب بھی انہیں کو عطا کرے کیونکہ اے دینی مدرسے دا جلسہ ہے ان دے واسطے اساں سارے دی ذمہ واری ہے بھئی کو دین دا مومن سمجھ کے عمل کیتا بنے او این لحاظ نال کہ بندہ خود بھی پڑھ سکدے اے بھی ادارے دی خدمت ہے ماشاءاللہ کوئی بندہ آ کے ہے سی میں جو ہوں پڑھا میں تے مولی بن گئے ساں جی جناب جڑے مولی بن گئے وہ ہی جیندے ودے کھندے ہی ودے پیندے ودے پہندے ہنڈے دے بھی ودے مر وہ بھی کائیں نہیں گئے تے نہ کوئی عیب والی شائع ہوں دے مولوی بنن والے جو کوئی بندہ بھی آئے جا کے جی ہوں سی میری کوئی عمرہ ہے یہ میں اپنی تقریر شروع کر دیتی ہے اور تواری یہ خاموشی اتنی خوش کن ہے اتنی خوشگوار ہے دل آویز ہے میرے واسطے کہ میں کو این شاید یقین سے آ بیٹھے جو تسا توجہ دے نال سماعت بیٹھے فرمے دیو کیونکہ ہر دور دے اپنے تقاضے ہوندے ہیں بزرگیں اپنا وقت گزارے ہوں موجودہ دور جڑے اساں ہیں اساں اپنا وقت گزرے پے ہیں جڑے آباں یا نسل ہیں اے امانت انہیں دے سپرد کرنی ہے بزرگیں کو خدا بخشے انہیں این امانت خیانت نہیں کی تھی محمد والے محمد دین بلا کم و کاست بغیر کہیں سستی دے اساں تک پہنچا گئے ہوں حق بن دے این دین کو بے عیب امن امان اویں جویں اے دین ہے آمن والے نسلیں تک پہنچایا ونجے اور پھر یہ کہ یہ شاید تسا نہ دیکھو بھئی اساں جو پہنچایا تو لوگ کیا آخسن او بابا لوگوں کو چھوڑ دو وہ جو کہتے ہیں کہنے دو اون پاسے تسا توجہ نہ کرو تسا یہ دیکھو کہ اللہ تعالیٰ نے جڑا ساڈے سامنے ساڈے اتے عید کی دے فریدہ وہ اسا ادا کریں دے پہیں یا کائنا ہوں تو ہر بندہ یہ کوشش کریں دے
ਬਈ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦਾ ਗੰਦ ਗੁਆਲ ਇਕੱਠਾ ਕਰਕੇ ਕੂੜਾ ਕ੍ਰਿਕਟ ਇਕੱਠਾ ਕਰਕੇ ਜਿਸਾਂ ਅੱਗੇ ਅਰੋੜੀਏ ਮੈਂ ਵੀ ਉਥਾਂ ਹੀ ਸੱਟ ਆਵਾਂ। ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਚੰਗੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨਹੀਂ ਜੋ ਗੰਦ ਵਾਲੀ ਜਾਤ ਬੰਦਾ ਗੰਦ ਫੈਲਾਵੇ। ਹੱਕ ਬਣਦੇ ਦੋ ਚਾਰ ਕੱਖੜੇ ਉੱਥੋਂ ਹੀ ਚੁਣ ਕੇ ਉਥਾਂ ਹੀ ਸੱਟੇ ਜਿਸਾਂ ਸੱਟਣ ਦੀ ਚਾਹ ਹੈ। ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਖਰਾਬਿਆ ਨਹੀਂ ਦੌਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਦੇ ਖਿਲਾਫ ਜਿਹਾਦ ਹਰ ਬੰਦੇ ਦਾ ਫਰਜ਼ ਹੈ। ਜੇਕਰ ਇਹ ਜਿਹਾਦ ਕੋਲੋਂ ਪਹਿਲੂ ਤਹੀ ਕੀਤੀ ਗਈ ਤਾਂ ਵਾਲੂ ਦਾ ਅੰਜਾਮ ਠੀਕ ਹੈ ਨਹੀਂ। ਬੰਦਾ ਕਹਿਆ ਬੇਟਾ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਕਿਉਂਕਿ ਮਸਲੇ ਪੁੱਛੇ ਨੇ ਇਹ ਮੌਲਾਨਾ ਸਾਹਿਬ ਮੇਰੇ ਹਿੱਸੇ ਦੇ ਨਾਰੇ ਵੀ ਮਰਵਾ ਗਏ ਨੇ ਸਲਵਾਤਾਂ ਹੀ ਪੜਵਾ ਗਏ ਨੇ। ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ, ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਮਤਲਬ ਦੋ ਚਾਰ ਮਿੰਟ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਤਾਂ ਕਿ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਫਾਇਦਾ ਸੀ। ਇਹਦੇ ਹੋਲ ਸਾਰੇ ਬੰਦੇ ਸੁਣਦੇ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਬਸ ਜਿਹੜੇ ਸੁਣੇ ਨੇ ਸਾਰੇ ਯਾਦ ਹੀ ਨਹੀਂ ਰੱਖਦੇ। ਬਲ ਇਹਦੇ ਹੋਲ ਯਾਨੀ ਯਕੇ ਜਿਹੜੇ ਯਾਦ ਕੀਤੀ ਖੜੇ ਨੇ ਅਮਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ। ਅਮਲ ਕੋਈ ਕੋਈ ਕਰਦੇ, ਇੱਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਜੋ ਕਹਿਣ ਦਾ ਦੱਸਿਆ ਹੋਇਆ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਅਮਲ ਕਰੇ। ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਦੀ ਵੀ ਅਤੇ ਦੱਸਣ ਵਾਲੇ ਦੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਵਾਸਤੇ ਇਹ ਕਾਫੀ ਹੈ। ਹੁਣ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾ 100, 200, 300 ਬੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਤਸ਼ਰੀਫ ਰੱਖਦੇ ਹੋਏ ਸਵਾਲ ਕੀਤਾ ਮੈਨੇ ਵੀ ਤੁਸਾਂ ਵੀ ਕਿਉਂ ਆਏ ਹੋ। ਸਹੀ ਸਵਾਬ ਸੀ, ਇਵੇਂ ਸਵਾਬ ਵਾਸਤੇ ਆਏ ਵੇ ਨਾ, ਸਵਾਬ ਸੀ। ਅੱਛਾ, ਉਹ ਵਾਲਾ ਸਵਾਬ ਜੋ ਸੀ ਉਹ ਸਵਾਬ ਦਾ ਸਾਹ ਕੋਈ ਕਿਆ ਫਾਇਦਾ ਸੀ ਉਹ ਮੈਂ ਦੱਸਿਆ ਨਾ। ਗੁਨਾਹ ਬਸ਼ਕੀ ਸਨ, ਗੁਨਾਹ ਬਖਸ਼ੀ ਸਨ, ਨੇਕਿਆ ਮਿਲ ਸਨ, ਅੰਦੇ ਹੋਏ ਵੱਲ ਵੇਂਦੇ ਹੋਏ ਕਦਮ ਕਦਮ ਦੇ ਉੱਤੇ ਦਰਜਾਤ ਬੁਲੰਦ ਸੀ ਸਨ। ਅਤੇ ਇਹ ਕੋਲੋਂ ਹੀ ਵੱਡਾ ਫਾਇਦਾ ਮੈਂ ਲੁਕਾਈ ਬੈਠਾ ਇਧਰੇ ਦੱਸ ਚੁੱਕਾ। ਜਿਹੜਾ ਇੱਥਾਂ ਬੈਠੇ ਉਹ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਸ਼ਗਫ ਕੋਲੋਂ ਬੱਚਾ ਬੈਠੇ, ਸ਼ੋਰ ਕੋਲੋਂ ਬੱਚਾ ਬੈਠੇ, ਗੁਨਾਹ ਕੋਲੋਂ ਬੱਚਾ ਬੈਠੇ। ਇਹੋ ਬਦਨਸੀਬ ਤਾਂ ਉਸ ਜਿਹੜੇ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਲਈ ਮੂਵੀਆਂ ਬੈਠੇ ਦੇਖਦੇ ਉਸ ਇਹੋ ਮੂਵੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸ਼ਰਾਫਤ ਦੀਆਂ ਕਾਤਿਲ ਹਨ। ਲੇਕਿਨ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਤੁਸੀਂ ਆਏ ਬੈਠੇ ਵੇ, ਕਿਉਂ ਆਏ ਹੋ? ਕੁਰਾਨ ਸੁਣੇਗੇ, ਹਦੀਸ ਸੁਣੇਗੇ, ਸਵਾਬ ਹੋਗਾ। ਔਰ ਇਹਦਾ ਸਵਾਬ ਕਹਿ ਕੁੱਥੀ ਸੀ? ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਕੁੱਥੀ ਸੀ? ਬਾਬਾ ਮੇਹਰ ਹੁਸੈਨ, ਬਾਲ ਹੁਸੈਨ, ਮੌਲਾਨਾ ਅਬਰਾਰ ਹੁਸੈਨ, ਜਿਹਨਾਂ ਦੇ ਫਰਜ਼ਾਂ ਤੋਂ ਮੌਲਾਨਾ ਕਿਬਲਾ ਨਸੀਮ ਸਾਹਿਬ ਇਹ ਦਰਸ ਚਲਾਈ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਉਹਨੇ ਕੋਈ ਸਵਾਬਤੀ ਸੀ? ਜਿਹੜੇ ਵਾਲਾ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਰਲਦੇ ਪੈਣ ਉਹਨੇ ਕੋਈ ਸਵਾਬਤੀ ਸੀ? ਸਵਾਬ ਜੋ ਸੀ ਇਵੇਂ ਸੀ ਜਾਂ ਕਿ ਮਿਹਨਤ ਵੀ ਕੀਤੀ ਨੇ? ਅੱਜ ਤਾਂ ਬੰਦੇ ਮਰਦੇ ਪਏ ਹੋਣੇ ਨੇ ਅਤੇ ਵੱਲ ਵੀ ਆਪਣੇ ਖੀਸੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕੈਸ਼ਾ ਨਹੀਂ ਕੱਢਣ ਦਿੰਦੇ। ਲੇਕਿਨ ਕਰੋੜਾਂ ਰੁਪਏ ਦੀਆਂ ਜਜ਼ਾਤਾਂ ਦੇ ਗਏ ਬਈ ਸਾ ਮਾਸੂਮੀਨ ਦਾ ਦਰਸ ਪੜ੍ਹੀ ਸੀ ਉਹ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਤਾਂ ਫਾਇਦਾ ਥਾ। ਇਵੇਂ ਇਮਾਮ ਪਾਕ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਵਿੱਚ ਬੰਦਾ ਹਾਜ਼ਰ ਥਾ, ਖੁਸ਼ ਨਸੀਬ ਆ। ਖੁਸ਼ ਨਸੀਬੀ ਵਾਸਤੇ ਜੋ ਆਪ ਹੀ ਹਾ ਪਿਆ ਅਤੇ ਇਮਾਮ ਵੀ ਹਾ ਪਿਆ। ਅਸਾਂ ਉਤਲੇ ਖੁਸ਼ ਨਸੀਬ ਨਹੀਂ ਸੇ, ਸਾਡੇ 11 ਇਮਾਮ ਸ਼ਹੀਦ, ਇੱਕ ਇਮਾਮ ਬਾ ਹੁਕਮ ਖੁਦਾ ਗਾਇਬ। ਹੁਣ ਤਾਂ ਅਸਾਂ ਮੁਥਾਜ ਹੈ ਉਲਮਾ ਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਹੀ ਮਸਲਾ ਪੁੱਛ ਲੈਂਦਾ। ਖੁਦ ਇਮਾਮ ਫਰਮਾ ਗਏ ਅਸਾਂ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਹਿੰਨੇ ਉਲਮਾ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੁਜਤ ਹੈ, ਹੁਮ ਹੁਜਤ ਅਲੈਕੁਮ। ਮੈਂ 12ਵੇਂ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਇਹ ਉਲਮਾ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਉੱਤੇ ਹੁਜਤ ਹੈ। ਇਹਨੇ ਕੋਲੋਂ ਪੁੱਛੋ, ਕੌਲ ਕੋਲੋਂ ਫਾਇਦਾ ਉਠਾਓ। ਅਰ ਰਾਦ ਅਲੈਹਿਮ ਕਰ ਰਾਦ ਅਲੈਨਾ, ਜਿਹੜਾ ਇਹਨੇ ਦਾ ਕੌਲ ਰੱਦ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ ਉਹ ਇਹ ਨਾ ਸਮਝੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕਿਤੇ, ਉਹ ਇਹ ਸਮਝੇ ਮੈਂ 12ਵੇਂ ਦਾ ਕੌਲ ਰੱਦ ਕੀਤੇ। ਇਮਾਮ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਜੋ ਖੁਸ਼ ਨਸੀਬ ਆਏ ਉਹਦਾ ਵਾਲਿਦ ਫੌਤ ਹੀ ਗਿਆ। ਵਾਲਿਦ ਪਾਕ ਇਮਾਮ ਬਾਬਾ ਤੁਰ ਗਏ, ਮੈਂ ਹੁਣ ਤੁਹਾਡਾ ਮੁਹਤਾਜ ਬਣ ਕੇ ਆਇਆ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਮਸਲਾ ਪੁੱਛਦਾ। ਵੱਲ ਮਸਲੇ ਦੇ ਬਾਰੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਹੁਕਮ ਹੈ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਕੋਈ ਪੁੱਛੇ
जे तक 100% यानी 100% अगर यकीन है तो जवाब दो, जे नहीं तो हवाई फायर ना करो। वे वे आलिम होंगे ईरान वो कोई मसला पुछो दस देंदे, जे मालूम ना हो आदन नवी दानम मे को पता का नहीं अस देगा तफसीर बिने को वन पुछ। ये सोनी आदत है ना, बजाय मसला बंदा दसे तो भला खलत दसे अल्लाह सही तो झूठ थी वेंदे, मासूमी होंगे झूठ थी वेंदे। एक बंदा मोमिन तो झूठ बोले तो ढेर सारा गुनाह है, जरा बंदा मासूमीन उत्ते गुनाह बोले उनका गुनाह तां शदीद है। इमाम अलैहिस्सलाम की खिदमत च एक बंदा हाजिर था, सलवात पढ़ो जा मसला बड़ा सादा जी हाँ किबला वालिद साहब फौत थी गए तो बे तरके दे नाल नाल ओ दू कमरे दू कोठे पेंड दे यानी खजूरें दे छोड़ गए। मैं को हुक्म करो मैं उन्हें को क्या करा, और याद करो जाए वेले जेड़ा मोमिन फौत थी वे उन्दे साह परवास थीवन दे नाल उन्दे धिया पुत्र वारिस उन्दे वारिस थी वेंदे, जमीन जमीन आले दे नाल लग वेंदी है। जरूरी नहीं जो पटवारी इंदराज करे थे हे तहसीलदार जो है इंतकाल दी रजिस्ट्री कर रहे थे हे ना, जिले बंदे दा साह निकल दे ओ जड़े पिछले ओ वारिस थी वेंदे। हुण ऊ बंदे भी यो मसला पूछे, इमाम अलैहि सलाम फरमाए वो अल्लाह की राह में तकसीम कर छोड़, आज पेंड दे उते तक नहीं पाउंदी, ऊं वाले जेंदे कोलो एक मुठ पेंड दी होवे आ ते अमीर सदींदा हा, ते जेंदे दो कमरे भरे खड़े हन। हुण अजकल ते माशाल्लाह अरब साहिबान जड़े हन दुनिया दे उते मशहूर थे खड़न जो ये सही दीन दे वड़े रहबर हन हो सन असा डिठे तो कहे नहीं, लेकिन खे पैन पींदे पैन मौजा करेंदे पैन महलात एक एक बंदे जान दू चार पांच छह नहीं दू दू सौ साली हैं। पेंड की वजह तो नहीं, ये सारा जरा है ना सारे करामात ये तेल की वजह तो हैं, वेल्थ ऑफ ऑयल जी उन्हें को लथी पिए। ऊ टाइम जी ये सरबत या दौलत होंगी सब तो वही होंगी खजूर। इमाम अलैहि सलाम फरमाए वन तकसीम कर छोड़, वो गए तकसीम कर रहे वाल इमाम की खिदमत गए, मौला तुसा हुक्म दिता मैं वो खंजूर तकसीम कर छोड़े। फरमाए सारे जी हाँ सारे, फरमाए वन देख मता कई रह गई होवे वैसी नहीं, मैं बिल्कुल बुहारी दे आया बौखर दे आया झाड़ू फेर आया। फरमाने से तू मेरा आखन मन मन देख मता कोई शायद पई होवे। हुण तवज्जो करे सोजा वो वाल है उन्दे हथें दे विच खजूर दा एक दाना हा एक दाना वो ही अद्धा उंदा गटक जरा जहर थिया पिया हा सही मौला यो बचा पिया। मौला फरमाए मैं कुंडे मौलाओं को अपने दस ते इमामत ते रखे, देख फिर डिठी चंगा की थी अपने बाबे दी ए जरा तरका हा तू उंदे इसाल सवाब वास्ते दे आई को सवाब थी सी, लेकिन देख इमाम फरमाए ए अद्धा दाना जरा मेरे हथें देखता पी जेकर ए अपने हथ नाल इो अद्धा दाना दे वने हा तेडे दू कमरे की तकसीम को लो उनको ज्यादा सवाब मिले हा जो उन अपने हथें दे नाल लेते। अल्लाह अकबर यार
और अल्लाह की जात ने असा सारे को अपने एहसान याद दिवाए। फरमाए जो आपको कमाई हुई, जो खाया था वो गया, जो पी लिया वो गया, कपड़ा खरीद कर पहना वो गया, बाकी जरा पिछू रह गए और तो वारस की मड्डी है। मेरी गल समझ नहीं पी है। ए जबान सरैकी कुले दा बैठा, जो मुल्तान, देरा, मुजफ्फरगढ़, बहावलपुर, भखर, ए इलाके सरैकी जबान है। जरा लफ समझ ना आवे मैं दसा, मैं उनको ट्रांसलेट कर दसा, तर्जमा करके तो आपको दसे था। लेकिन आप मेहरबानी फरमाएंगे, तवज्जो जरूर करेंगे, अल्लाह मिन्नत लाइन एहसान की तरह फरमाए। जरा सट गई वो उन्हें दे जरे पिछू है, हूँ उन्हें दी मर्जी। वह 1.5 लाख आला टच मोबाइल घिन्न ते फिल्मा देखन, उन्हें दी मर्जी वो जो कुछ करन। जरा तैदा हिस्सा तें खा के दे वो ते खवीज गए। फरमाए जेकर जाग नहीं ते जाग पो, अपना हिस्सा अगू ते अपने हथे नाल भेज दे, सदका दे दे, यतीमे को दे, मिसकीने को दे। कुरान मजीद दी उलूम दीनिया दी तरवीज वास्ते दे, ताकि तै कोई दा फायदा थी वे। अल्लाह साईं जा मिन्नता ते देखो, इतला मिन्नता लाइन सूरह मुबारका अज़्ज़ारियात आयत नंबर 47 जनाब की खिदमत में तर्जमा करेंदा पिया। जो कुरान देखण भी सवाब, कुरान सुनावण भी सवाब, कुरान सुनण भी सवाब, कुरान दे अमल निजात। निजात जेरी है वो देखण सुनण च नहीं, अमल च। एहसान कहड़ा लाए, बस समा बने नहा, अल्लाह साईं फरमाए आसमान सा बनाए। असा तो मुराद नहीं जो अल्लाह साईं आप ही हाथ बे नाल भी हन, कल्ला हा अपनी जात की तकरीम वास्ते जमा का सीगा इस्तेमाल क्या थी दे। जे कोई आज दे मरगा जरे अनुवादन बनाए ना जमा मुतकलम का सीगा, लिहाजा अल्लाह नाल बे हन ना, अल्लाह ने अपनी तकरीम वास्ते फरमाया था ये बनाए। बे आए दिन अपने हथे नाल अल्लाह साईं दे हाथ हैं, अल्लाह साईं दे हाथ ते उंगल जैसी बाँह होए, बाँह ऊँदी है जैसा मूढ़ा होए, मूढ़ा हुंदा हुंदे जैसा धड़ होए, पूरा जिस्म होए, वाल जिस्म मुक्तदी है जो बनावण वाला होए। जे बनावण वाला ऊँदा कोई है तो खुदा वो होसी है तो नहीं। इन्हें हथे को मुराद है अपनी कुदरत नाल, जमीन भी आसमान भी। अलहमदुल्ला ए वे वे बसें उत्ते सफर करें दे हूँ का ही नहीं, अगे सीट से लिख लेंदे हैं फ्रंट सीट पे सोना मन्ना है। मेरे फ्रंट सीट आले माशाला सुते पे रहन, मेरी तरफ मन्ना का ही नहीं, भावें खा भी देखते भावें कुछ करें। लेकिन क्या करूँ, सारी सहर अंगेजी बयान की भी इंजी होंगी जो जागदे बंदे को ही नींद आ जाती है। और फिर कुरान मजीद की लोरी जरा बंदा सुनला बैठे को नींद ना आवे, तो भैया क्या हाल है। आसमान बनाए, जमीन बनाइए, लामू से ऊन ए नहीं जो मरले मरले बनाइए, वुसत नाल बनाइए, हर कहीं दे काम आवे। तुहारी मर्जी खेती बाड़ी करो, तुहारी मर्जी घर बनाओ, तुहारी मर्जी मार्केटा बनाओ, तुहारी मर्जी दुकाना बनाओ, तुहारी लेकिन हया नाल बनाओ। बे को धिका दे के ना, बे दे कब्जा करके ना, ये तो पता हूं ले लगसी जरे वे गोला बना दे गाटे में पाखड़े से 50,000 साल का डी हो सी, जे ती हिसाब ना सी उस चीज ना छुटसी। वाले पेट पेट के आगे अल्लाह साईं मैं थक पिया, मैं नहीं चाह सकता। अल्लाह साईं दी फरेज़ ते फरेज़ में जालिमा खस सकता हमें, कब्जा कर सकता हमें, चाह नहीं सकता। हाँ ये जमीन अल्लाह ताला बनाई है। उसके बाद फरमाए ने ये जी जमीन है असाई को तुहे वास्ते एक फर्श बना रही थी, ने मल माहिदून कहना सोना बिस्तरा असाड़े वास्ते बना रही थे। डी का काम करो करो करो, जेले जेले वेले रात थी वे थक पवो वल आराम कराए। व मिन कुले शैन खलक ना जाओ जैन,
अल्लाह साईं फरमाया सा हर शायद दा जोड़ा जोड़ा बनाए, हर शायद दा अब्बा अम्मा जोड़ा हन ते असा पैदा थे हैं। हम और हमारी वाइफ जोड़ा था तो बच्चे पैदा हुए। सिर्फ ये नहीं, दिन दे नाल रात ये जोड़ा, सर्दी दे नाल गर्मी ये जोड़ा, बाहर दे नाल खिजां ये जोड़ा। अल्लाह फरमाए हमने जोड़े जोड़े बना दिए। कुरान मजीद बड़ा दिलचस्प सब्जेक्ट है, लेकिन बंदा दिलचस्पी तो गिने। जरा बंदा 3 बजे तक नेट देखदे, फेसबुक देखदे, ऊ बेचारे को तुसा कुरान सुनाओ वो क्या सुन सी। लेकिन सारे उत्ते वाजे बेकर सुनाओ। नसीम साहब ने बुलाया, हम आ गए, हूँ सारी मर्जी को जाकू, लेकिन जवाब अल्लाह साईं को देवे। कुरान मजीद दा हुक्म है, लअल्लकुम तज़क्करून, ताकि तुसाको तज़क्कुर थी वे, ताको अच्छाई दा पता लगे। फरमाए ये जमाना जरा है बड़ा खतरनाक, हुण नहीं है तदों दा खतरनाक। दहशतगर्द हूँ वेले भी हन पे, लुटेरे हुक्मरान हूँ वेले भी हन पे। हुण जिवें लुट लुट के मरे पैन ते फसे पैन, किएं फसे पैन, एक रुपया ही कहीं नहीं किता उन्हें कोलो, बस वे सारे नाल खेड बनाई खड़े। फलाना इतने खराब डॉलर घिन गए, फलाना इतने घिन गए, ओए उतरा घेन ते गए, हुण तू ते इन्हें कोलो घेन। लेकिन इंदा बाबा डाडा ही आमिन नहीं घिन सकते, जैसे अल्लाह ना घिने, अल्लाह घिन से इंशाअल्लाह घिन से। फरमाए डरो ना, अल्लाह दा आसरा करो। ये जरी पुलिस है, फौज है, सारी फौज को अल्लाह फतह देवे, पुलिस को भी अल्लाह नेकी दी तौफीक देवे। ये काम नहीं आंदे, इन्हें हेक बेकू आखा होए, ओ ख्याल कराए झेड़े विच ना वजाए। तनखा उही को मिलसी जरा जींदा हो सी, मर गयो से ते कहीं को देसन। ये वल जेड़े वेले नाग सप टप वेंदे, उंदे लीके ते डांगा मरेंदे। फिर रो इल्लाह, जेकर तुहाकू जरूरत कई शायद ही ते अल्लाह साईं दी मां कितना पनाह गिनो, जो अल्लाह दी पनाह कोल वध के कहीं दी पनाह नहीं, कोई नहीं इतना पनाह दे सकदा। वला ए भी है, वला तजअलू मा अल्लाह इलाहन अखर, उंदे नाल भी आ माबूद ना बनाए, सजदे भी ना कराए वे को। सजदा सिर्फ अल्लाह के लिए, इधरा ताजीमी अगोली वजन ताजीमी सजदे जरी ए जरी टर्म है या इस्तला है, शियत दी नहीं। जरा सजदा है ओनली फॉर गॉड, सिर्फ अल्लाह की जात वास्ते है। इधरा फरिश्ते को हुक्म दिया शैतानी बेचा भी सजदा करो, भी आदम अलैहि सलाम को करो ना, करो मैकू डी मुंह उडही करो, मुंह उडही करो, लेकिन वो सजदा भी अल्लाह की जात वास्ते है। भी कोई नहीं, फरमाए मेरा हजूर मेरा हबीब इजरे फरमान पुजा रहे हो, लोग मन्ने ना मन्ने उन्हें दी मर्जी। वमा अला रसूल इलल बलाग, रसूल तो ते के सिर्फ पहुंचा देवे तुसा पहुंचाओ, बस जरा इनको कबूल करे सी उनका अपना फायदा है, जरा कबूल ना करे सी उनका अपना नुकसान है। वज़क्कर फाइना ज़िक्रा तन्फाउल मोमिनीन, हिदायत कीती रहो, हिदायत कीती रहो, तज़क्कुर कीती रहो, सुनाई रहो। मुनाफ़े को फायदा ना थी सी, क्यों? जो ये तज़क्कुर दे रहा है अल्लाह खुद फैसला कीते, तन्फाउल मोमिनीन ये सिर्फ मोमने को फायदा दे सी, मोमने को, हर कहीं को फायदा ना दे सी, मोमने को फायदा दे सी। वमा खलकतुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियाबुदून, ये आयत नंबर 56 है ज़ारियात। मैं जिन्ने और इंसाने को अपनी इबादत वास्ते पैदा किए, जो मेरी इबादत करें। उम्मत कोई ही ख्याल च होवे असा हैं ते अल्लाह है, असा हैं ते इबादत है, असा हैं ते सजदा है। फरमाए तुम अपने सजदे अपने पास रखो,
अल्लाह खनी उन हमीद है। अल्लाह को तुआरे सजदे दी तुआरे इबादत दी जरूरत नहीं। मत ऐ समझो जो अल्लाह ई वास्ते बनाए जो तुसा अल्लाह वास्ते रोटी गोलाओ ते अल्लाह खावे ओ लिखा कड़े दई मा उरीदो मिन हुम मिन रिज़्क। मैं इन्हें जिन्हें इंसान को पैदा करके इन्हें को रिज़्क नहीं चाहता इन्हें को लोग और ना चाहना कि ई जुते मून जो मैं को ये तुआम खावा मैं ना ये मेरी इबादत करें। इन अल्लाह हुवा रज़ाक ज़ुल कुव्वतिल मतीन। अल्लाह खुद रज़ाक भी है तो बड़ी कुव्वत वाला है। ये आयता जनाब की खिदमत पहुँच गए। ये वो सूरत है जिहड़ी कुरान मजीद दे विच मौजूद खड़ी है। इबादत दा हुक्म भी देंदी है अल्लाह ताला की तरफों। टाइम वजा पूरा थी आंदे खुदा की ते कोई ई दौरान मैं जे कोलो कोई बिया मैं लोढ़ नहीं मार बैठा जो खुद भी गुनाहगार थे उन्होंने जरे सुने उन्हें कोई फायदा ना पहुँचे ना। अल्हम्दुलिल्लाह कुरान पढ़े कुरान जनाब की खिदमत है तो बस सबा क्या मिले इबादत करो सजदा उनकी ज़ात को करो। ओ वाहिदला शरीक है इन्नी तारे कुन फी को मुसकलैन किताब अल्लाह है वाहिदराती आला बैती। हजूर फरमाए मैं जा रहा हूँ तुम्हें यतीम छोड़कर नहीं जा रहा। मैनू अनपा को हिदायत मिलसी मेरे बाद उवें मिलसी जिवें मेरी जिंदगी विच मिलती है। क्यों ई वास्ते जो मैं अपनी मसना दे रिसालत दे उते दू वजन आलिया चीज़ा छोड़ी वेना वजन आलिया सकलैन तस्निया दसी गए दो वजनी चीज़ा छोड़ के वेंदा पिया। एक अल्लाह की किताब है एक मेरी इतरात आल बैत है। अल्लाह की किताब तुहारी निशाब जिंदगी है मेरे अहल बैत तुहारे उस्ताद हैं। ओ फरमाए खबरदार मेरी इतरत मेरे आल बैत को पढ़ावन की कोशिश ना कराए ये तुहारे पढ़ावन के मोहताज नहीं। जरा कुछ फरमेंदे वन अमल करेंदे वजो पाकुअल जन्नत ही मिलसी रिस्क करीम भी मिलसी और कामयाबी भी नसीब थी गया और जेरे मिनट से बैठा हमी उनके बस थोड़े जे रह गए। इंशाअल्लाह ये दर्श कायम रहे थी और इन तिशन अगाह ने उलूम को इल्म की खैरात मिलती रहे थी और जरा सवाब थी सी वो हुनाए को मिलती जिन्हें ये बनाए जिन्हें कुर्बानी दी है। हूँ जे इमदाद करें असा किले गए उसे ओ तुआ को ही सवाब थी सी सदकात जकात वाजबात अदा करो। कौन आलिमन आओ मुतालिमन आलिम बन या मुतालिमन आओ मुहिब अल्लाहुमा या इन दा मुहिब बन। चौथी शाय ना बनी मासूम फरमेंदन हलाक थी वे साई। आज कुरान बाकी कुरान दा जिक्र बाकी ये तुहारे सारे नारे की वजह तो नहीं जेडे एक बे को दादा देंदे भी हैं थे गिनते हैं तो वे अलामे हुज्जत उल इस्लाम बने वदन ना ये आहल बैत रिसालत की वजह तो बाकी है। क्यों इन वास्ते कहीं को जरब लगी है मा मिन ना मासूम फरमाते असा भी चो जितने भी हैं 14 से 14 फरमाए या मसमूम या मकसूल हैं जहर के जरिए जिंदगी चराग बुझाए गए। भला ओ पाक इमाम जरा वतन तो दूर है धियां भी नजदीक नहीं बेटे भी नजदीक नहीं जालमा ने जहर दे छोड़े कैद तो मुक गई है जै मिले जिंदगी की कैद तो आजाद थे लेकिन ये तो जरूर आंदे जै मिले हूं जाद उसे कोई कैद तो जिंदा या वफात पा के हूँ कैद को आजाद थी वे वारे संदन लेकिन ये इो जिया कैदी जे मकाम देवर लहामन वाला भी कोई नहीं जंजीरा लहामन वाला भी कोई नहीं। मजदूर मजदूरी दे नाल गोले गए जिन्हें जनाजा चाहे आते पुल बगदाद दे उते रख छोड़े पुल बगदाद ते रख के टुर गए
कोई नहीं जेरा इंदा जनाजा दफना मनवाला होया। सिर्फ एक ही मजलूम नहीं कर बला द मजलूम जहरा दलाले भेणी हन पिया लेकिन दफना नहीं सकिया पुत्र हा पिया लेकिन कफन नहीं मिलया। मदीने दे पासे मुंह करके जहरा दीदी को जादी इना ना साड़ी गुरबत रे सला ले कमली कुसमा हादल हुसैन मुरम्मन बिद्दमा नाना आदे एक इंदा खून कर बला दी रे ते रल गए मसलू बले मामा ते बरदा मेरे वीर दी पाक चादर ते पग भी लोट के तेरी उम्मत घिन गई है। अजे मुसलमान ताने दे के आदन दफन उन्ने को करी जे जेरे मुसलमान होंदे तेरे हुसैन को तेरा उमती भी नहीं मनेंदे। سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل منا بحق امام زمان اللهم صل على محمد।